ये मासूम से दिखने वाले जानवर आपकी ले सकते हैं जान। इनसे दूरी ना बनाने पर आपके लेने के देने पड़ सकते हैं। ये क्यूट सा दिखने वाला पंडा जितना क्यूट दिख रहा है उससे कई गुना खतरनाक है, बट ये आपको खाएगा नहीं मगर जानलेवा हमला कर सकता है। नेक्स्ट, अगर आपको लग रहा है कि ये दरियाई घोड़ा अपने भारी शरीर के कारण कुछ नहीं कर सकता तो ये फर्जी बातें अपने दिमाग से निकाल दो, क्योंकि ये दरियाई घोड़ा इंसानों से भी तेज दौड़ते हैं, शायद मुझसे तेज नहीं। बीबीसी के रिपोर्ट के मुताबिक ये 500 इंसानों को अब तक अपना शिकार बना चुके हैं। नेक्स्ट, बंगाल स्लो लोरिस। यह जानवर बंदर की ही एक प्रजाति है, लेकिन खूबसूरत से दिखने वाले इस जानवर के अंदर एक इंसान को हमेशा के लिए सुकून की नींद सुलाने जितना जहर होता है। प्लीज सब्सक्राइब कर लो।